व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो सभी लोग। तो आज की एक न्यू व्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो आज के व्लॉग में कुछ न्यू लुक हमारा। तो अभी होली का त्योहार बहुत पास में है, इसीलिए हमारे राजस्थान में पहले से ही पगड़ी या फिर साफा बांधना शुरू कर देते हैं। तो मैंने भी सोचा बांध देते हैं, और ये पापा बंधवा के लेकर आए हैं। तो मेरे को इसकी ये वाली डिज़ाइन सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और आज हम जाने वाले हैं एसी लेने के लिए, तो इसीलिए मैंने सोचा व्लॉग स्टार्ट करता है। तो अगर आज का व्लॉग आपको अच्छा लगे तो इस व्लॉग को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। इधर सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, वैसे ही आपको सब्सक्राइब करना है। तो चलिए लेने चलते हैं एसी, और आप भी हमारे व्लॉग में बने रहें और देखते हैं कौन सा एसी लेते हैं। तो चलिए चलते हैं।
गाइस ये हमारा एसी तो आ चुका है, पर अंकल कह रहे हैं कि अभी वो थके हुए हैं और उन्हें टाइम नहीं है, तो वो कल लगाएंगे एसी। तो कल के व्लॉग में भी आप हमारे साथ बने रहें। कल वो लगाने आएंगे तो मैंने सोचा कल के व्लॉग में देना चाहिए, क्योंकि अभी तो लगाएंगे नहीं, इसीलिए तो कल के व्लॉग में भी आप बने रहें। मतलब बनाएंगे क्या, जब वो एसी लगाएंगे तब हम आपको दिखा सकें। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, और यहाँ बेल आइकन आ रहा हो तो आप दबा दें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलता है अगली व्लॉग में, तो तब तक के लिए